हेलो दोस्तों, कैसे हो गाइस। आप सब अच्छे होंगे। आज हम ये साउंड किंग का एम्पलीफायर है, इसके साथ ये 12 इंच का सबवूफर चलाएंगे 400 वोल्टेज वाला। और ये भी 12 इंच का सबवूफर 400 वोल्टेज वाला। और ये है 1500 पिक पावर वाला, 500 वोल्टेज वाला। इसको भी चलाएंगे। ये साउंड किंग एम्पलीफायर देख रहे हैं, बहुत ही अच्छा चलता है। बहुत ही अच्छा एम्पलीफायर कंपनी बनाती है। आपके पास शायद होगा तो कमेंट में बताना। जिन भाइयों के पास ये एम्पलीफायर हो और वो चला रहे हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये एम्पलीफायर कैसा वर्क करता है और साउंड क्वालिटी कैसी देता है। तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आप सभी का प्यार चाहिए, तब मैं आगे बढ़ूंगा और मैं अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा। और वीडियो में दोस्तों बहुत मेहनत लगती है और पैसे भी बहुत खर्च करने पड़ते हैं दोस्तों, तब एक वीडियो अच्छा बनता है। तो प्लीज़ आप सब लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, मुझे आगे ले जाइए यूट्यूब के। दोस्तों, आप सभी जो मेरे चैनल को देखते हो, वीडियो को, उन सभी भाइयों का मैं धन्यवाद करता हूं। तो आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। दोस्तों, आप हेडफोन लगा लीजिए ताकि आपको पता चले कि इसमें से वॉइस कैसी आती है। और हम ये सभी चलाएंगे आज इस एम्पलीफायर के साथ और देखेंगे कि ये एम्पलीफायर हीट होता है कि नहीं होता। हम चला कर देखेंगे दोस्तों। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप मेरे वीडियो में बने रहिए, आपको मज़ा आएगा वीडियो में। दोस्तों, आप प्लीज़ हेडफोन लगा लीजिए ताकि आपको साउंड क्वालिटी का पता चले कि ये सबवूफर की साउंड क्वालिटी कैसी आ रही है। तो चलो शुरू करते हैं हम वीडियो। धन्यवाद दोस्तों आप सबका। पहले हम दोस्तों ये देखिए, बिना लोड के हम चलाते हैं ये एम्पलीफायर के साथ साउंड आपको सुनाई देता होगा। और अब इसे हम लोड दे रहे हैं दोस्तों। देखिए, लोड देते ही देखिए दोस्तों, बांस बढ़ गया है जो। देखिए दोस्तों, अब हम दोस्तों ये सबवूफर है, इसको भी हम चलाएंगे और इसको देखेंगे ये कैसा चलता है, साउंड कैसा देता है। तो चलो हम इसको भी चलाते हैं। देखिए, ये सबवूफर भी चलने लगा है। दोस्तों, आप बताइए कमेंट करके कि आपको कौन सा स्पीकर ज़्यादा साउंड दे रहा है, ये सबवूफर या ये सबवूफर, और या ये सबवूफर कौन सा बढ़िया आवाज़ दे रहा है, आप बताइए दोस्तों। ये देखिए, ये फेडो कंपनी का सबवूफर है दोस्तों। देखिए देखिए, ये बेस प्रो कंपनी का सबवूफर है दोस्तों। और ये एम्पलीफायर साउंड किंग का दोस्तों। ये देखिए, आप सबको आवाज़ सुनाई देती होगी दोस्तों। देखिए देखिए दोस्तों, सुनिए आवाज़ और मुझे बताइए। देखिए, सबवूफर चल रहा है और ये साउंड किंग एम्पलीफायर दोस्तों। देखिए, ये थोड़ी देर हम चलाएंगे और देखेंगे ये 3 सबवूफर चल रहे हैं दोस्तों। ये देखिए, ये इतना ही ये वॉल्यूम रखा है हमने, मैक्सिमम नहीं किया। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों, आप सभी को देखिए। अब हमने चलाया और भी थोड़ी देर हम चलाएंगे। और भी हम चलाएंगे। अब ये दोस्तों
ये लोड हमने बंद कर दिया और ये क्लासिक पे हम चलाएंगे। प्लीज़ आप हेडफोन लगा लीजिए ताकि आपको पता चले कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी आ रही है। ये देखिए, ये एम्पलीफायर पे ये सब चल रहे हैं दोस्तों। ये 12 इंच का सब ऊपर है, ये भी 12 इंच का और ये भी 12 इंच का, सब साथ में हम चला रहे हैं आपको दिखाने के लिए। देखिए, ये सबवूफर दोनों सबवूफर से ज़्यादा आवाज़ दे रहा है और इसकी रिदम ज़्यादा आ रही है दोस्तों। इससे ज़्यादा ये दे रहा है सबवूफर रिदम दोस्तों। देखिए, तो देख लिया दोस्तों आप सबने। अब मैं इसको बंद करता हूँ और अभी भी ये एम्पलीफायर थोड़ा थोड़ा हीट हुआ है और नहीं हुआ। तो दोस्तों, मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पर पहली बार हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तो आप सभी दोस्तों का धन्यवाद। थैंक यू। जय भारत।